मूर्ख गध। चलो सुनिबा पिला माने गपटी मूर्ख गध। बनर राजा सिंह ता सांगरे बिलुआ थाए। सिंह जहा शिकार करे बिलुआ सेथिरो भाग पाए। दुई जन एकाठी रहंते। सिंह अति रागी। दिने महाबल बाघ सह सिंहर लड़ई हेला। सिंह जीतिला हेले कौन हेब ता गोड़े ओ अंटारे खूब जोरे आघात लगे। सी आउ शिकार करिबा को जाई पारिला ना। दुई जन खाइबे कौन भाभी भाभी बिलुआ कहिला महाराज आपण व्यस्त हुवंतु नहीं मु जाउची कौन सी जीव को बोका बनाए आपण को पाख को नहीं आसी आपण ताको मारी देबे आमे दुई जन मिसी ताको खाइबा। एकथा कही बिलुआ खाद्य खोजिबा को गला। पणर जीव माने बिलुआर गुण जानी थिले केही बिलुआर कथा सुनिले नाही। बिलुआ को गाँ पाख पड़ियारे पहुँचिला। सेठी गधटीए चरु था। बिलुआ ताको देखि कहिला गध भाई नमस्कार तुम्हें कौन एते झड़ी जाउछ एबे खाइबा को पाउन कि। बिलुआ ठारु ए मधुर कथा शुणी गध खुशी होइगला। से कहिला मो मालिक मते खाइबा को देउनी बहुत काम कराउछि। बिलुआ बुझाइला एभली मालिक पाखरे काहीकि रहुछ तु काहीकि रहिछु तुम्हें मो सह बण को चल से बहुत घास गछपत्र अच्छे तुम्हें खाईपी मोटा और बलुआ हो। बिलुआ कथार विश्वास करी गध तासह बण को गला। बिलुआ ताको सिंह पाख को नहींगला। सिंह गध को मारिदेला। मूर्ख गध अजणा जीव बिलुआ उपरे विश्वास कला और निज जीवन हरैला। एथिरे आमे कौन सिखिले पिले हाँ मूर्खता होची आमर सबुठारु बड़ शत्रु। आमे जदि मूर्खता र सहित कार्य करिबा ताहले आमे गध परी असुविधा रे पड़िबार संभावना भी थाए। तेणुकरी जेउ काम करिबा आगुरु मध्य आमे आग पछ विचार करी तापर जाई करिबा उचित। तेबे आज पई एतिकी नमस्कार।